अस्सलाम वालेकुम। आज फिर मैं आपके खिदमत में हाज़िर हूँ एक छोटी-सी देसी घरेलू टिप लेके। वो इस तरह से है कि क्योंकि सर्दियों के दिन हैं और सर्दियाँ अब चाहे शुरू हों या ख़त्म हों या उसके दरमियान का पीरियड हो, तो नज़ला, ज़ुकाम, खाँसी गाहे-बगाहे होता ही रहता है घर में, किसी न किसी को ये शिकायत रहती है। तो स्पेशली खाँसी के लिए जो होता है ना, वो चाहे वो खुश्क खाँसी हो या बलगम हो, उसके अंदर रेशा हो, तो उस सब के लिए एक बहुत ही मुफ़ीद टिप जो कि मैंने ख़ुद अपने बच्चों पे आज़माई थी और उसका मुझे बहुत फ़ायदा हुआ। मैंने बहुत अरसा पहले टीवी पर ही जब मैं पाकिस्तान में हुआ करती थी, एक हकीम साहब आया करते थे, उन्होंने इसके बारे में बताया था। क्योंकि उस वक़्त तो मेरे पास ना बच्चे थे, ना ही मैं इतना सीरियस लेती थी। लेकिन जब आप माँ बनते हैं, आपके घर में बच्चे होते हैं, तो फिर आप हमेशा वो चीज़ें याद करते हैं कि मेरे साथ माँ क्या किया करती थी या किसने कौन-सी टिप बताई थी। तो स्पेशली खाँसी के लिए मैं आपको बताऊँगी कि वो लौंग के साथ उसका इलाज कैसे करते हैं। आप उसको सूखा फ्राइंग पैन में रोस्ट करना है आपने, लौंग के चंद एक दाने आप ले लें और उनको रोस्ट करके उसका पाउडर बना लें। फिर उसके बाद रात के टाइम पे स्पेशली जब आप बच्चा सोने लगे या कोई आपको कोई मसला है, ये खाँसी का ये प्रॉब्लम है, तो आप स्पेशली रात को इसको लीजिए, इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। 1 चम्मच शहद की लेके उसके ऊपर ये जो रोस्टेड लौंग है इसका पाउडर लेके उसके ऊपर आप वो छिड़क दें और फिर उस वो चम्मच को जो है ना चाट लें उस शहद को। तो इंशाल्लाह ये आप उसका रिज़ल्ट बहुत जल्दी आपको उसके नज़र भी आएँगे और ये बहुत ही ज़्यादा अक्सीर किस्म की रेमेडी है। ये टोटका है और जो वाक़ई में इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, बहुत हेल्दी है और इससे आपको जो है ना कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा बल्कि इससे शिफ़ा मिलेगी। अल्लाह ताला ने हर कुदरती चीज़ के अंदर जो है ना कोई न कोई शिफ़ा रखी हुई है, जिसको हम नहीं समझते। हमारे बड़े बुज़ुर्गों ने हमें बहुत ही एहतियात से, बहुत केयर से इन्हीं देसी तरीक़ों से पाला-पोसा, बड़ा किया। तो यही चीज़ें जो है ना हम इग्नोर भी नहीं बल्कि भूल गए हैं। तो इसलिए वापस अपने किचन की तरफ जाइए और वहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जिससे आप अपने घर में आराम से अपने बच्चों का अपना इलाज बग़ैर किसी एंटीबायोटिक्स के आराम से कर सकते हैं। खुश रहें, आबाद रहें। आज़माइएगा ज़रूर, शर्त है आज़माएँगे तब पता चलेगा आपको। इट्स रियली बहुत बेनिफिशियल और आपकी जो है ना ये खाँसी का जो तकलीफ़ है उससे आपको निजात मिलेगी। खुश रहें, आबाद रहें।